Restranelli. Screen sharing is screen sharing pause hai ye resume share kar le nahi nahi is par ye resume ab ho Assalamu alaikum students, how are you all? I am Dr. Rooj, as you know, and today we will discuss Mycobacterium leprae. And as you know that we are now discussing the acid fast bacilli. So Mycobacterium leprae is also a acid fast bacilli. What is acid fast bacilli, or what are acid fast bacilli? Actually, the bacilli are the bacteria that resist the acid discoloration by the acids, or that can't be discolored by the acids, are acid fast bacilli. And the acid fast bacilli are Mycobacterium tuberculosis, and today we will discuss Mycobacterium leprae. Now I will give you the introduction of Mycobacterium leprae. Mycobacterium leprae causes leprosy. The disease is leprosy, and the organism is Mycobacterium leprae. And leprosy is also called Hansen's disease. Hansen's disease is called because of the scientist Hansen, which was which belonged to the Norway, and he first discovered the Hansen leprosy, and due to in 1873, and due to his discovery, this disease is also called Hansen's disease. So leprosy is a slow, chronic, and progressive granulomatous disease of peripheral nerves, skin, and mucocutaneous tissues. For example, the nasal mucosa. It also affects the skin, lungs, liver, testes, and bone. So leprosy is a chronic progressive granulomatous disease. It is not an acute inflammation. It is actually chronic disease. And leprosy was first classified by the Madrid in 1953. Into the four categories: leprosomatous leprosy, tuberculoid leprosy, dimorphous leprosy, and indeterminate leprosy. Then Ridley and Joplin classify into further types. Number one, tuberculoid leprosy. We will discuss the detail of all these later. Number two, borderline tuberculoid. Number three, borderline. Number four, borderline leprosomatous, and number five, leprosomatous leprosy. And finally, the WHO, World Health Organization, classified it on the basis of the bacterial load. Number one is Posse bacilli. Posse means in few number. Posse bacilli leprosy, which is also called tuberculoid leprosy. And tuberculoid leprosy, the bacterial load, or the load of the Mycobacterium leprae, is less as compared to the leprosomatous leprosy. The number two is multibacillary. Multibacillary means there are multiple Mycobacterium leprae organisms are present in this kind of leprosy. So leprosy is divided into two main types: tuberculoid leprosy and leprosomatous leprosy. Tuberculoid leprosy is actually a milder form of disease, whereas the leprosomatous leprosy is a severe form of disease.
Now comes the important properties. As I always told you, whenever we discuss an organism, we will start with the introduction. Number two, important properties. Number three, the culture properties. And number four, the pathogenesis. Number five, the lab diagnosis. And now I will discuss the important properties. Mycobacterium leprae has not been grown in the laboratory, so it can't be cultured in the lab. Mycobacterium leprae has not been grown in the laboratory, either on the artificial media or in the cell culture. It can be grown in the mouse foot pad or in the armadillo. Armadillo, as you see in the slide, this is armadillo. So it can't be grown artificially in the lab. As you know that we cultured the bacteria in the lab. We have many culture medias like blood agar, chocolate agar, but it can't be cultured in the lab. So it is cultured on the artificial media or in the cell culture. It can't be cultured on the artificial media or in the cell culture. So it can be grown only in the mouse foot pad or in armadillos. Humans are the natural host. Humans are the definitive host and they are the natural host. The optimal temperature for the growth is lower than the body temperature. The optimal temperature for the growth of Mycobacterium leprae is actually 30 degrees Celsius, which is lower than our body temperature. Our normal body temperature is 37 degrees Celsius. It therefore grows preferably in the skin and superficial nerves. It grows very slowly with a doubling time of 14 days. This makes it the slowest growing human bacterial pathogen. ये बात बेटा आप लोगों ने जरूर याद रखनी है कि Mycobacterium leprae is actually the slowest growing human bacterial pathogen. The doubling time is 14 days. Now comes the transmission. The infection is acquired by prolonged contact with patients with leprometis leprosy who discharge Mycobacterium leprae in large numbers in the nasal secretions and from the skin lesions. So the source of transmission is either the nasal or skin discharges from the lesion, and the portal of entry is the damaged skin. If it enters from the damaged skin, we call it inoculation. And if it enters from the nasal mucosa, we call it inhalation. It can be transmitted by the nasal or skin discharges or by the respiratory droplets as well. Now comes the pathogenesis. Infiltration of the bacilli in the cooler body tissues like skin, nose, outer ear, testicles, and superficial nerve endings. And then there the lesion is formed, which is maculae. Maculae are actually the hyperpigmented lesions and they are not raised lesions. A non-specific or indeterminate skin lesion is the first sign of the disease. A non-specific or indeterminate skin. Indeterminate skin either beta ho sakti hai ki jo normal skin hai, uska texture different ho sakta hai. It can be hyperpigmented, but it is not raised at that time. Skin surface jo hai wo hyperpigmented ho sakti hai, dusri aapki body ki skin se different ho sakti hai, but it is not raised. The lesion is not raised. The organism replicates intracellularly, typically within the skin histiocytes, endothelial cells, and the Schwann cells of the nerves. So actually beta, ye start kahan pe hota hai? Ye infiltrate karti hai aapke peripheral nerves ko. Actually the cooler body tissues. The organism replicates intracellularly, typically within the skin histiocytes, endothelial cells, and the Schwann cells of the nerves. This is the first sign, which I told you, the indeterminate skin. This, you can see, this is a hyperpigmented skin lesion, but it is not raised. As I told you, the leprosy is actually divided into two types, tuberculoid leprosy and lepromatous leprosy. Tuberculoid leprosy is actually a milder form of disease, whereas the lepromatous leprosy is severe form,
एक्सटेंसिव फॉर्म. लेप्रसी को बेटा पुराने जमाने में हमारी आम अल्फाज हमारे मुल्क में इसे कोढ़ की बीमारी भी कहा जाता था. ठीक है, तो लेप्रसी को क्या कहा जाता है? कोढ़ की बीमारी भी. ठीक है, अब आप लोगों को शायद थोड़ा सा पता लगना शुरू हो कि हम क्या पढ़ रहे हैं. ट्यूबरक्लोइड लेप्रसी इज अ माइल्डर फॉर्म एंड लेप्रोमेटस लेप्रसी इज अ सिवियर फॉर्म. ट्यूबरक्लोइड द लीजंस ऑफ द ट्यूबरक्लोइड लेप्रसी आर लार्ज मैक्युलाई ऑन द स्किन superficial nerve and on the superficial nerve endings. Beta, large maculae. Maculae is actually the skin lesion in which there is either the lesion is either hyperpigmented or it could be light pinkish, but it is not raised. If it is raised, then it will be called papule. Maculae is actually a skin lesion which could be hyperpigmented or the color could be light pink, but it is not raised. If it is raised, then it will be called as papule. In tuberculoid leprosy, the cell-mediated immunity is intact and the infectivity is low. Now we will move towards the lepromatous leprosy. Lepromatous leprosy is actually the extensive form of disease, and there are maculae. Maculae, as I told you, maculae are extensive. They are not few in number. Extensive maculae, papules or even nodules are formed. So in tuberculoid leprosy, the lesions are large maculae skin and the lesions are in few number. Whereas in lepromatous leprosy, there are extensive maculae, papules or nodules. And the cell mediated immunity is severely depressed in lepromatous leprosy. And there is extensive destruction of the skin and the infectivity is very high. So tuberculoid leprosy is milder form, lepromatous leprosy is severe form. Lesions are few in tuberculoid leprosy, whereas the lesions are in large number or extensive in the lepromatous leprosy. Number two point, which is very important. The cell-mediated immunity is intact in tuberculoid leprosy, whereas cell-mediated immunity is depressed in lepromatous leprosy. The infectivity is low in tuberculoid leprosy, whereas the infectivity is very, very high in lepromatous leprosy. Now we will move towards the pathogenesis. First, we will discuss about the important properties, transmission, and the classification. हम रिकॉल करते हैं इन सब चीजों को. ठीक है, लेप्रसी इज एक्चुअली द क्रॉनिक ग्रैनुलोमेटस डिजीज. इट इज क्रॉनिक ग्रैनुलोमेटस प्रोग्रेसिव डिजीज व्हिच एक्चुअली इन्वॉल्व्स द पेरिफेरल नर्व्स, द पेरिफेरल नर्व एंडिंग्स. इट हैज एक्चुअली इट इज डिवाइडेड इनटू द टू टाइप्स. इट इज डिवाइडेड इनटू मेनली टू टाइप्स, ट्यूबरक्लोइड लेप्रसी एंड लेप्रोमेटस लेप्रसी. ट्यूबरक्लोइड लेप्रसी इज द माइल्ड फॉर्म, वेयर एज लेप्रोमेटस लेप्रसी इज अ सीवियर फॉर्म ऑफ डिजीज. The important properties are, it can't be cultured in the normal laboratory medias. It can either be cultured in the mouse foot pad or armadillos. ठीक है, कल्चर नहीं हम कर सकते लैब में. अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाता है वाइवा में या आपके पेपर में ये क्वेश्चन आता है बेटा कि हाउ यू विल कल्चर माइकोबैक्टीरियम लेप्री, तो आपने ये कहना है कि वी कांट कल्चर माइकोबैक्टीरियम लेप्री इन द लैब. We can't culture it. अगर हमने उसे कल्चर करना है तो हम कहां पे कल्चर करेंगे? माउस फुट पैड में या आर्मी डेलोज में. ठीक है, एंड और ये इसका बेटा ऑप्टिमल टेम्परेचर क्या है ग्रोथ का? 30 degrees Celsius. दैट्स वाई वो प्रेफरेबली ग्रो करता है इन द पेरिफेरल नर्व एंडिंग्स. नाउ वी विल मूव टूवर्ड्स द पैथोजेनेसिस. In tuberculoid leprosy, the cell-mediated immune response to the organism limits its growth. ट्यूबरक्लोइड लेप्रसी में बेटा सेल मीडिएटेड रिस्पॉन्स जो होता है इंटैक्ट होता है, एज आई टोल्ड यू. और जब सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी जो है वो इंटैक्ट होगी तो ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ ऑलवेज लिमिट होती है. ठीक है, वेरी फ्यू एसिड फास्ट बेसिलाई आर सीन एंड द ग्रैनुलोमास कंटेनिंग जॉइंट सेल्स आर फॉर्म. एज यू नो दैट इट इज अ क्रॉनिक ग्रैनुलोमेटस डिजीज, सो ग्रैनुलोमेटस डिजीज है तो बेटा ग्रैनुलोमास बनेंगे. ठीक है, एज यू नो in chronic inflammation granulomas are formed. So tuberculoid leprosy
कि माइल्डर फॉर्म होने इसकी माइल्डर फॉर्म होने की वजह ये है कि इसमें सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी जो है वो इंटैक्ट होती है, वेयर एज द सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी इज लॉस्ट इन लेप्रोमेटस लेप्रसी. सो वी सी ओनली फ्यू एसिड फास्ट बैसिलाई एंड ग्रैनुलोमास कंटेनिंग द जायंट सेल्स आर फॉर्म. The cell-mediated response, immunity or cell-mediated response consists primarily of the CD4 positive cells and T helper cells type 1, which release the certain cytokines, interferon gamma, interleukin 2, interleukin 12. Actually, kya hai beta? Cell-mediated response जो है वो इंटैक्ट है tuberculoid leprosy में. ये आप लोग बेटा ध्यान से सुनना, बात आपको ऐसे समझ नहीं आएगी जब आप ऐसे मेरी slides को go through करोगे. सेल मीडिएटेड रिस्पॉन्स जो है वो इंटैक्ट है इन ट्यूबरक्लोइड लेप्रसी. जब सेल मीडिएटेड रिस्पॉन्स जो है वो इंटैक्ट होता है तो बेटा एक्चुअली क्या होता है, CD4 सेल्स जो है वो एक्टिवेट होते हैं और हेल्पर टी हेल्पर सेल्स टाइप 1 एक्टिवेट होते हैं, जो कि फर्दर रिलीज करते हैं साइटोकाइंस, जिसमें आपके पास आ जाते हैं इंटरफेरॉन गैमा, इंटरल्यूकिन 2 एंड इंटरल्यूकिन 12, जो कि एक्चुअली ये साइटोकाइंस एक्चुअली होता क्या सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी में. सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी में ये होता है कि एक्टिवेटेड मैक्रोफेजेस हैं वो एंगल्फ कर लेते हैं, ठीक है, फॉरन ऑर्गेनिज्म को या किसी भी बैक्टीरिया को. एक्चुअली क्या है, सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी में सेलुलर रिस्पॉन्स है. उसमें क्या करना है कि मैक्रोफेजेस आर एक्टिवेटेड एंड दे एनगल्फ द फॉरन पार्टिकल. सो इट इज द सेल मीडिएटेड रिस्पॉन्स डेट कॉजेज द नर्व डैमेज इन द विच इज सीन इन द ट्यूबरक्लोइड लेप्रसी. तो बेटा जब सेल मीडिएटेड रिस्पॉन्स इंटैक्ट है तो एक्चुअली आपको पता है जब बहुत एग्जेजरेटेड सेल मीडिएटेड रिस्पॉन्स होगा तो उसकी वजह से नर्व डैमेज होता है. एक्चुअली क्या होता है बेटा कि जो माइकोबैक्टीरियम लेप्री है, एज आई टोल्ड यू कि वो जाके अटैच हो जाता है आपकी श्वान सेल्स में, ठीक है, ऑफ द नर्व्स. एक्चुअली वो पेरिफेरल नर्व्स में जाके अटैच होता है क्योंकि वो ग्रो ही वहां पे करता है. Because it requires the cold, it grows preferably in the colder body parts. तो बेटा जब वो nerves पे जाके attach होता है तो as it is attached to the nerves, तो वहां पे जाके जब cell mediated immunity, जब macrophages जाके उसको engulf करेंगे उस side पे, तो वहां पे जब organism को engulf करेंगे तो साथ वो nerve damage भी करेंगे, ठीक है. तो it is the cell mediated response that causes the nerve damage which is seen in the tuberculoid leprosy. The leprosomin skin test result is positive. And leprosomin skin test, beta, kya hai? It is. आपने लोगों ने tuberculin skin test पढ़ा है ना, mycobacterium tuberculosis में. तो बेटा उस बिल्कुल उसी तरह है कि हम leprosomin skin test में क्या करते हैं कि extract लेते हैं mycobacterium leprae का, which is injected intradermally and in duration is observed after 48 hours. तो leprosomin skin test जो है वो पॉजिटिव होता है tuberculoid leprosy में बिकॉज द सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी इज इंटैक्ट. जब सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी इंटैक्ट होगी तब ही आपको इंड्यूरेशन नजर आएगी, तब ही आप लोगों को leprosomin skin test पॉजिटिव नजर आएगा. अगर इम्यूनिटी सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी डिप्रेस होगी तो leprosomin skin test विल बी नेगेटिव. Now we move towards the leprometis leprosy. In leprometis leprosy, the cell-mediated response to the organism is poor. The skin and mucous membrane lesions contain large number of organisms, foamy histiocytes rather than granulomas are found. And the leprosomin skin test result is negative. Beta kya hai actually? Ke leprometis leprosy mein cell-mediated response is depressed. Whereas in tuberculoid leprosy, the cell-mediated response is intact. Note that in leprometis leprosy, only the cell-mediated response to the mycobacterium leprae is defective. The cell-mediated response to other organisms is unaffected and the humoral response to mycobacterium leprae is intact. However, these antibodies are not protective and the T cell response consists primarily of the T helper type 2 cells. Achha beta, main aap logon ko samajh nahi aa rahi hogi yahan pe, main aapko batati hu. Hota kya hai beta ki jo tuberculoid leprosy hai usme cell mediated response intact hota hai. Jab cell mediated response intact hota hai, CD4 positive cells or helper T cells type 1 jo hain wo activate hote hain and certain cytokines are released, jiski wajah se macrophages jo hain wo engulf karte hain
Mycobacterium leprico. Whereas in Lepromatous leprosy, the cell mediated response is depressed. Depressed kyun hota beta? Actually, isme hota ye ke T helper cells type 2 are activated. Aur jo T helper cells type 2 hai na beta, they are responsible for the humoral immunity. They are not responsible for the cell mediated immunity. So, jo tuberculoid leprosy mein kya hai? T helper cells type 1 are activated, whereas in lepromatous leprosy, T helper cells type 2 are activated. Tuberculoid mein type 1 activated hai, whereas in lepromatous, the T helper cells type 2 are activated. So, beta, jo type 1 hoti hai na, jo ki aapki tuberculoid leprosy mein activated hoti hai, they are actually responsible for the cell mediated immunity, whereas T helper cells type 2 are responsible for the humoral immunity. So, beta, cell-mediated immunity jo hai, wo depress hoti hai because the humoral immunity is activated. Jab aapko pata hai, humoral immunity activate hoti hai, to beta, antibodies banti hai, wo bahut prolonged wo hai, process. Aur isme actually koi cytokines release nahi hote, sirf aur sirf antibodies banti hai, immunoglobulins banti hai, theek hai? Now comes the tuberculoid leprosy. Localized form is in individuals with the intact cell mediated immunity. Sabse pehle kya hai ki beta, jin log jaise hi disease start hoti hai, sabse pehla sign jo aata hai na, it is indeterminate skin. Theek hai, hyperpigmented, koi bhi kisi bhi body part pe koi hyperpigmented sa skin liya na aapko feel hota hai, theek hai, but it is not raised as I told you. Wo hyperpigmented ho sakta hai us ya wo light pinkish ho sakta hai, theek hai, lekin uski jo appearance hai baki skin se wo different hoti hai, theek hai. Usme beta kya hai ki us jab bhi leprosy hoti hai sabse pehle nerves involved hoti hai, theek hai. Aapko pata hai ki sabse pehle ye jaake kahan pe attach hoga, peripheral nerves pe, theek hai. Jab nerves pe jaake attach hoga to obviously nerve damage hoga, cell mediated immunity jahan pe bhi activate hogi kyunki ye nerves pe jaake grow karta hai to wahan pe nerve damage hoga. To sabse pehle hyperpigmented skin lesion hogi, uske baad us area mein hair loss hona shuru ho jata hai aur sensations loss hoti hai, theek hai. Sensations feel nahi hoti, koi touch sensation feel nahi hoti, temperature sensation feel nahi hoti, aur iski wajah se beta jab sensations intact nahi rehti to burns bhi ho sakte hain extensive, aur jaise jaise nerve damage zyada hota jayega to phir beta aap paralysis hona shuru ho jata hai, theek hai. The skin lesions, they are few hypo or hyperpigmented macular patches. Hyperpigmented matlab ki maine aapko bataya ki either ya to hyperpigmented skin lesions hongi ya hyperpigmented mein beta wo pinkish appearance hoti hai, as I told you, theek hai. Macular patches hain, maine aapko bataya ki macular patches mein aur papules mein farak hai, theek hai. Macules actually kya hain, they are hyperpigmented skin lesions but they are not raised, whereas the papules are the raised skin lesions. And the lesions can be found on face, trunk and limbs. The bacilli are scanty or absent. As I told you, Mycobacterium leprae ka number jo hai tuberculoid leprosy mein wo kam hai as compared to lepromatous leprosy mein. Usme aapko bahut zyada acerfas bacilli milenge. And the infectivity is low. Tuberculoid leprosy is diagnosed either with a clinical findings se beta ya to hum ise diagnose karte hain or from the histological evidences. Nerves, peripheral nerves to bigger nerves can be involved. Nerves are thickened, hard and tender, and the lepromin skin test is positive. Lepromin skin test the positive hoga jab cell mediated immunity intact hai. Jab cell mediated immunity intact nahi hogi jo ke lepromatous leprosy mein nahi hoti, lepromin skin test negative hota hai, theek hai. Lekin aapko pata hai ki tuberculoid leprosy jo hai wo uski milder form of disease hai, to isme cell mediated immunity intact hai jiski wajah se wo milder form hai, theek hai. Isliye isme lepromin skin test positive hai. This is the presentation of the tuberculoid leprosy. ये बेटा आप pictures देख रहे हो, इसमें देखो सबसे पहले देखो कि ये आपको macules नजर आ रहे हैं, hyperpigmented skin lesions, ठीक है, ये appearance है tuberculoid leprosy की.
This is the milder form of disease. Now comes to the complications. Complications are peripheral neuropathy because of the nerve involvement, because of the cell-mediated immunity, which actually destroys the nerves. Fifth and seventh cranial nerve damage, corneal ulcers, corneal ulcers, ulnar nerve. If the ulnar nerve is damaged, then claw hand, lateral popliteal nerve. If the lateral popliteal nerve is damaged, then you will see the foot drop. If the posterior tibial and median nerves are involved, then trophical ulcers and loss of digits. Loss of digits with a cue. Loss of digits is wajah se hota hai. जब आपकी पोस्टीरियर टिबियल या मीडियन नर्व इन्वॉल्व है तो बेटा सबसे पहले मैंने आपको बताया कि वहां पे सेंसेशंस फील नहीं होती. जब सेंसेशंस फील नहीं होती तो बेटा बर्न्स हो सकते हैं. आपको फील ही नहीं होता कि सेंसेशंस ही नहीं फील हो रही. ठीक है, जब सेंसेशंस नहीं फील होती तो आपको ये हम किसी भी डैमेज से बचते हैं, बिकॉज हमें अल्लाह ताला ने ये हमारे जिस्म में ये फैसिलिटी अल्लाह ताला की नेमत है हमें कि हम सेंसेशंस को फील करते हैं. जब सेंसेशंस ही फील नहीं होंगी, आपको ये फील ही नहीं हो रहा कि यहाँ पे कोई चीज मुझे गर्म लग रही है. ठीक है, तो एक्चुअली क्या है कि बेटा कहीं पे भी फिर डैमेज होगा लॉस ऑफ सेंसेशन की वजह से. इधर कोई ट्रॉमा हो सकता है आपको, जो आपको फील ही नहीं हो रहा कि मुझे कोई चीज लग रही है. ठीक है, कोई बर्न हो सकता है, उसकी वजह से बेटा फिर सेकेंडरी इन्फेक्शन होना शुरू हो जाती हैं. जब सेकेंडरी इन्फेक्शन होना शुरू हो जाती हैं, तो जैसे ही बेटा डायबेटिक फुट में आप देखते हो ना, तो जब बहुत ज्यादा एक्सटेंसिव डैमेज वो क्या नाम है नेक्रोसिस ऑफ टिश्यूज होना शुरू हो जाता है ना, तो उसकी वजह से फिर हमें गैंग्रीन होती है और फिर आप उसको रिमूव करते हो उतने पार्ट को, गैंग्रीनस पार्ट को. लेकिन इसमें एक्चुअली ये है कि जब सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शंस होना शुरू हो जाती है, तो उसकी वजह से खुद ही लॉस ऑफ डिजिट्स हो जाता है बिकॉज ऑफ द पैरालिसिस, बिकॉज ऑफ द नर्व डैमेज. देन कम्स द लेप्रोमेटस लेप्रसी, विच इज एक्चुअली अ सीवियर फॉर्म ऑफ डिजीज. इट इज जनरलाइज फॉर्म विद डिक्रीज सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी. एज आई टोल्ड यू, cell mediated immunity is decreased, it is depressed in leprometis leprosy, whereas it is intact in tuberculoid leprosy. jab beta cell mediated immunity depress hai, aur kyun depress hai, maine aapko bataya ki beta leprometis leprosy mein humoral response hai, usme cell mediated response nahi hai because of the activation of T helper cells type 2. and then there is ulceration, secondary infection and mutilation of limbs. mutilation of limbs you will see in leprometis leprosy. ठीक है, ट्यूबरक्लोइड लेप्रसी में ज्यादा ज्यादा क्या हो जाएगा, लॉस ऑफ डिजिट्स हो सकता है. ठीक है, बट लॉस ऑफ फिंगर्स. ठीक है, लेकिन लेप्रोमेटस लेप्रसी में यू विल फाइंड म्यूटिलेशन ऑफ द लिम्स. स्किन लीजंस आर एक्सटेंसिव एंड बायलैटरली सिमेट्रिकल. सिमेट्रिकल होती है, एक्सटेंसिव स्किन लीजंस होती है, एंड द लीजंस आर मैक्यूल्स, पेप्यूल्स एंड इवन नोड्यूल्स. ठीक है, but you will only see macular lesions in the tuberculoid leprosy, you will not see the nodular lesions, but in the leprometis leprosy the lesions are nodular and extensive. Face, ear lobules, hands and feet can be mutilated. Symmetrical thickening of the peripheral nerves and anesthesia is seen. Bacilli invade mucosa of the nose, mouth and respiratory tract, and it is shed in the secretions. So, beta, jo leprometis leprosy hai, as I told you, the infectivity is high in leprometis leprosy. The bacteremia is present. What is bacteremia? मैंने आपको बहुत दफा बताया पहले भी, bacteremia is actually bacteria in the blood. ठीक है, bacterial count बहुत ज्यादा होता है blood में. ठीक है, bacteria and septicemia are two different terms. I told you many times. Leprosomin skin test is negative. Leprosomin skin test is negative in leprometis leprosy because of the depressed cell mediated immunity. Cell mediated immunity nahi hogi, the leprosomin skin test bhi negative hoga. These are the appearances of the leprometis leprosy. आप देख रहे हो बेटा, ये सब में nodular lesions आपको मिल रही हैं. Tuberculoid leprosy में मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखें आपको मैक्यूलर लियंस मिल रही हैं. ठीक है, हाइपर पिगमेंटेड लियंस हैं, रेज नोड्यूलर लियंस नहीं है. वेयर एज इन लेप्रोमेटस लेप्रसी यू विल फाइंड द नोड्यूलर लियंस. नाउ वी विल मूव टुवर्ड्स द कॉम्प्लिकेशंस ऑफ लेप्रोमेटस लेप्रसी. एक्यूज इट कैन
उस लेप्रोमेटस लेप्रेसी में बेटा एक्चुअली फेजेस आते हैं, ठीक है, बहुत स्लो. एज आई टोल्ड यू दिस इज अ वेरी स्लो ग्रोइंग डिजीज एंड बिकॉज ऑफ द इट्स डबलिंग टाइम. माइकोबैक्टीरियम लेप्री का डबलिंग टाइम बहुत ज्यादा है. इट द डबलिंग टाइम इज 14 डेज. सो इट इज कॉल्ड एज द स्लोएस्ट ग्रोइंग ह्यूमन पैथोजन. ठीक है, तो बेटा एक्चुअली क्या है, ये क्रॉनिक ग्रैनोमेटस डिजीज है. इसमें क्या होता है, एक्यूट एक्सेसरबेशंस होती हैं. क्रॉनिक फेज में तो चल रहा है लेकिन एट टाइम्स एक्यूट हो जाते हैं, एक्यूट फेज में आ जाती है डिजीज. ठीक है, देन देयर इज टेस्टिकुलर एट्रोफी, गायनेकोमेस्टिया, डिफ्यूज थिकनिंग ऑफ द फेस. डिफ्यूज थिकनिंग ऑफ द फेस क्यों होता है बेटा, बिकॉज ऑफ द नर्व इन्वॉल्वमेंट. ठीक है, जब नर्व इन्वॉल्वमेंट होती है तो आपको पता है बेटा सबसे पहले तो क्या है कि लॉस ऑफ सेंसेशंस होती है, लेकिन इसमें नर्व इन्वॉल्वमेंट इतनी ज्यादा होती है कि म्यूटिलेशन ऑफ लिम्स तक बात पहुंच जाती है. ठीक है, और जब नर्व इन्वॉल्वमेंट होगी तो ऑब्वियसली मसल पावर भी लॉस होगी. अच्छा बेटा, डिफ्यूज थिकनिंग ऑफ फेस जो है, एज आई टोल्ड यू कि ये प्रेफरेबली ग्रो कहाँ पे करता है, नर्व्स में, स्किन में, नेजल म्यूकोजा में, जो पेरिफेरल पार्ट हैं आपकी बॉडी के जितने भी. ठीक है, तो बेटा जब स्किन को ये इन्वेड करता है ना तो स्किन की थिकनिंग कराता है. जब स्किन की थिकनिंग कराता है तो लिनाइन लाइक फेसेस होते हैं. लिनाइन लाइक फेसेस मतलब लाइन लाइक फेसेस, लाइन, ठीक है, शेर की तरह का फेस हो जाता है, इतना इतनी थिकनिंग हो जाती है फेस की. ठीक है, then there is necrosis of the nasal bones, cartilage and loss of the upper incisors. ठीक है, ये सारी की सारी बेटा इसकी कॉम्प्लिकेशंस हैं. ठीक है, एक तो क्रॉनिक फेज में चलती रहती है, फिर एक्यूट फॉर्म आती है जिसमें बहुत ज्यादा एक्सटेंसिव नोड्यूलर लीन्स आपको पूरी बॉडी में मिलेंगी. देन देयर इज टेस्टिकुलर एट्रोफी, गायनेकोमेस्टिया, डिफ्यूज थिकनिंग ऑफ फेस जिसमें पूरे का पूरा फेशियल अपीयरेंस ही चेंज हो जाता है, लाइन लाइक फेस हो जाता है. ठीक है, देन देयर इज नेक्रोसिस ऑफ द नेजल बोन्स एंड कार्टिलेज, लॉस ऑफ द अपर इंसाइजर्स. ठीक है, पूरी की पूरी नाक ही एट टाइम्स जो है वो रिमूव हो जाती है. Then there is corneal ulcers. After the onset of the therapy, बेटा जब हम obviously इसकी treatment है, तो जब हम treatment start करते हैं ना, तो patients with leprometis leprosy often develop erythema nodosum leprosum. Erythema nodosum leprosum is also called ENL, which is interpreted as a sign that cell-mediated immunity is being restored. तो बेटा जब हम ट्रीटमेंट स्टार्ट करते हैं ना, तो जो इसकी सवेयर फॉर्म है लेप्रोमेटस लेप्रेसी वो रिवर्स होना शुरू हो जाती है. ठीक है, जब वो रिवर्स होगी तो सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी जो है वो रिस्टोर होना शुरू होती है. ठीक है, सबसे पहले क्या है कि बेटा कभी भी किसी भी डिजीज की सबसे पहले माइल्ड फॉर्म आती है. ठीक है, इस तरह की क्रॉनिक डिजीजेस की माइल्डर फॉर्म आती है. माइल्डर फॉर्म में क्या है कि ट्यूबरक्लोइड लेप्रेसी है, उसके बाद वो प्रोग्रेस करती है लेप्रोमेटस लेप्रेसी पे. ठीक है, तो जब वो प्रोग्रेस करती है लेप्रोमेटस लेप्रेसी पे, उस टाइम पे जब अगर हम उसको उसकी ट्रीटमेंट स्टार्ट कराएं, आपको पता है कि जब लेप्रोमेटस लेप्रेसी तक पहुंच जाती है बात, तो तब सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी जो है वो डिप्रेस हो जाती है. ठीक है, क्योंकि उस टाइम पे ह्यूमरल रिस्पॉन्स आना शुरू हो जाता है और एक्सटेंसिव नर्व डैमेज हो जाता है. लेकिन जब आप ट्रीटमेंट स्टार्ट कराते हो तो सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी जो है वो रिस्टोर होना शुरू हो जाती है, और उसका साइन क्या होता है, एरिथेमा नोड्यूसम लेप्रोसम. एरिथेमा नोड्यूसम लेप्रोसम क्या है, इट इज कैरेक्टराइज्ड बाय पेनफुल नोड्यूल्स स्पेशली अलोंग द एक्सटेंसिव सर्फेसेस ऑफ टिबिया एंड अल्ना, एंड देयर इज न्यूराइटिस एंड यूवियाइटिस. तो बेटा क्या है कि आपको पेशेंट में जब आप ट्रीटमेंट देना उसको शुरू करते हो, तो सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी वापस आना शुरू होती है. जब सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी वापस आना शुरू होती है ना, तो उसके एक्सटेंसिव सर्फेसेस ऑफ द टिबिया एंड अल्ना पे आपको पेनफुल नोड्यूल्स मिलते हैं. जब पेनफुल नोड्यूल्स मिलते हैं तो फिर हम ये इंटरप्रेट करते हैं कि भाई सेंसेशन वापस आना शुरू हुई है. जब सेंसेशन वापस आना शुरू हुई है तो हम ये कहते हैं कि सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी इज बीइंग रिस्टोर्ड. ठीक है, बात समझ लगी. This is leprometis leprosy. Early stage देखो बेटा और late stage देखो. Late stage में आपको mutilation of limbs नजर आ रहा है. Limbs तो नहीं है अभी यहाँ पे, mutilation of the digits है. ठीक है, आप इसके face देखो, this is line like face. आप facial experience पूरी की पूरा appearance ही change हो रही है. ठीक है, nodular lesions कितनी extensive हो गई है. This is actually acute exacerbation of the leprometis leprosy. सबसे पहले आप अगर ये पहली वाली पिक्चर देखो, तो इसमें आप देखो कि आपको नोड्यूलर लीन्स थोड़ी मिल रही हैं. ठीक है, लेकिन जैसे जैसे डिजीज जो है वो लेटेस्ट स्टेज पे जाती जा रही है, तो बहुत ज्यादा एक्सटेंसिव थिकनिंग ऑफ स्किन है. देखो बेटा, इसमें बहुत ज्यादा थिकनिंग है स्किन की. ठीक है, नोड्यूलर लीन्स है एक्सटेंसिव,
लॉस ऑफ डिजिट्स आपको नजर आ रहा है, ठीक है, और सेंसेशंस भी लॉस्ट होती हैं, ठीक है. नाउ वी विल कंपेयर विद दिस टेबल. आप, मैं बार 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 बेटा रिपीट कर रही हूँ बिकॉज आपको जब सिनेरियो आएगा, सिनेरियो आप में आपने, मैंने आपको बड़ी दफा बताया बेटा कि जब हम डायग्नोसिस लिखते हैं ना, एक तो होता है कि व्हाट इज योर डायग्नोसिस, उसमें आपने एक्चुअली डिजीज बतानी है, ठीक है. फिर इफ द ऑर्गेनिज्म इज आस, तो फिर आपने माइकोबैक्टीरियम लेप्री बताना है, ठीक है. तो बेटा ये है कि जब आपके पास सिनेरियो आता है तो उसमें आपने इंटरप्रेट ये करना है कि विच फॉर्म ऑफ द डिजीज इज आस, ठीक है. जो सिनेरियो होगा उससे आपने इंटरप्रेट ये नहीं लिखना कि दिस इज लेप्रसी, नहीं, आपने बताना है इधर इट इज ट्यूबरक्लोइड लेप्रसी और इधर इट इज लेप्रोमेटस लेप्रसी. Now we will compare tuberculoid leprosy and lepromatous leprosy. First, we will discuss the skin lesions. As I told you, there are few erythematous or hyperpigmented plaques with flat centers and raised, flat centers and raised borders and demarcated borders, peripheral nerve damage with complete sensory loss and visible enlargement of the nerves. But in lepromatous leprosy, there are many erythematous macules or nodules and extensive tissue damage. Nasal cartilage is involved, the ear lobules are involved, and there is diffuse nerve involvement, and there is patchy sensory loss. And now comes towards the histopathology. Infiltration of the lymphocytes around the center of epithelial cells, presence of the Langerhans cells, few or no acid fast bacilli are observed. Actually, granulomas ban rahe hain, theek hai. Aur aapko wahan pe few ya acid fast bacilli mil. Jab hum histopathology karte hain, matlab ki hum jab skin scrapings lete hain na, aur hum under microscope usme dekhenge, to tuberculoid leprosy mein aapko few acid fast bacilli milenge, theek hai, aur granulomas milenge. Whereas in lepromatous leprosy, there are predominantly foamy macrophages with few lymphocytes. Lipid-laden macrophages are seen and there are more acid fast bacilli. Acid fast bacilli are in large number. The infectivity is low in tuberculoid leprosy, whereas infectivity is very high in lepromatous leprosy. If we talk to about their immune response, as I told you, in tuberculoid leprosy, cell-mediated response is present, whereas in lepromatous leprosy, cell-mediated response is depressed. And erythema nodosum leprosum. Erythema nodosum leprosum kya hai beta? Maine aapko bataya hai ki jab lepromatous leprosy किसी भी पेशेंट को है, जब हम उसको ट्रीटमेंट स्टार्ट कराते हैं, तो आफ्टर सम टाइम आप देखते हो कि सेल मेडिएटेड इम्यूनिटी जो है वो रिस्टोर होना शुरू हो जाती है. जब वो रिस्टोर होती है तो पेनफुल नोड्यूल्स मिलते हैं एक्सटेंसर सर्फेसेस ऑफ टिबिया एंड अल्ना, एंड देयर इज यूवेटिस एंड न्यूराइटिस. तो एरिथीमा नोड्यूजम लेप्रोसम किस टाइप में प्रेजेंट है? इट इज प्रेजेंट इन लेप्रोमेटस लेप्रेसी, वेर एज इट इज एबसेंट इन ट्यूबरक्लोइड लेप्रेसी. And immunoglobulins levels are normal in tuberculoid leprosy, whereas lepromatous leprosy mein kya hai? Actually, humoral response hai. There is hypergamma globulinemia. Now we will move towards the lab diagnosis. Excuse me, unmute for a बच्चो, excuse me, can you help me? बच्चो, can you hear me? Yes, ma'am. Any questions? आप लोग बोलो बेटा, कोई questions है तो पूछो. Hello. बेटा, any questions? नहीं मैम, कोई क्वेश्चन नहीं है. कोई क्वेश्चन नहीं है, आप लोगों को समझ आ रहा है? यस मैम, ये मैं बोली जा रही हूँ, सिर्फ एक बच्चे की आवाज मुझे आ रही है, बाकी नहीं सुन रहे हो? मैम आ रहा है, आ गई समझ. डिफिकल्ट लग रहा है टॉपिक? बच्चों कुछ पूछना है, कुछ एक्सप्लेन करो दोबारा. हम बच्चों ने शांत के लिए समझ
भाई एक तो बच्चों की कोई भी नहीं बोल रहा बेटा मैम शोर बहुत ज्यादा आ रहा है जी शोर बहुत ज्यादा आ रहा है मैम सबको म्यूट कर दें मैं तो बेटा आपकी आंटी हूँ क्या कि मैं आप लोगों से पूछूं डिस्कस करें हम और फर्दर मुझे क्या आप लोगों को एक्सप्लेन करना है मौलवी बात है समझ आ गई हमें टॉपिक थोड़ा सा डिफिकल्ट लगा है तो हम इसे बुक से पढ़ेंगे उसके बाद में कोई क्यूरी होगी तो हम पूछ लेंगे बेटा आप लोगों को अगर ये डिफिकल्ट लगा है टॉपिक तो मैं आप लोगों को दोबारा से एक दफा एक्सप्लेन करती हूँ ठीक है हम स्टार्ट करते हैं माइकोबैक्टीरियम लेप्री से आज हमने क्या ऑर्गेनिज्म क्या हमने पढ़ा माइकोबैक्टीरियम लेप्री जिसने नहीं सुना बेटा आई रिक्वेस्ट यू आप लोग एक दफा सुन लो ठीक है एक दफा सुन लो आप लोगों को पढ़ने में आसानी होगी आज हमने ऑर्गेनिज्म क्या पढ़ा माइकोबैक्टीरियम लेप्री माइकोबैक्टीरियम लेप्री इज रिस्पॉन्सिबल फॉर कॉजिंग लेप्रसी लेप्रसी इज एक्चुअली अ क्रॉनिक रेनोमेटस प्रोग्रेसिव डिजीज ठीक है लेप्रसी को हमारी जबान में हमारे पाकिस्तान में कोढ़ की बीमारी भी कहा जाता है ठीक है लेप्रसी में क्या है बेटा इट इज क्रॉनिक रेनोमेटस स्लो प्रोग्रेसिव डिजीज विच एक्चुअली अटैक्स द पेरिफेरल नर्व एंडिंग्स your skin and nasal mucosa. The transmission is by the nasal secretions or by the skin or by the respiratory droplets. ठीक है बेटा leprosy की actually two types हैं जिसपे मैंने बहुत ज्यादा focus किया है ठीक है हाँ important properties में मैंने आपको बताया कि it can't be cultured in the normal laboratory culture medias. If it is cultured then we will culture it in the mouse footpad or armadillos हमने अगर culture करना है इसको normal medias पे हम इसे culture नहीं कर सकते हम या तो इसे mouse footpad में grow करेंगे या armadillos में grow करेंगे ठीक है armadillos actually क्या है it is like a lizard ठीक है तो हम उसमें इसे grow कराते हैं normal culture medias में ये grow नहीं होता humans are the only host ठीक है they are not the only host but they are the definitive host ठीक है Humans are the natural host. They are the definitive host. Human to human transmission ही है. आप animal to human transmission नहीं है. Transmission कैसे है? Human to human transmission है. और इसका बेटा optimal growth temperature जो है, it is 30 degrees Celsius. And the doubling time is 14 days. Doubling time क्योंकि 14 days है, तो उसकी वजह से बेटा it is considered as the slowest growing human pathogen. ठीक है जब इसका ऑप्टिमल टेम्परेचर 30 डिग्री सेल्सियस है तो प्रेफरेबली ये ग्रो कहाँ पे करेगा पेरिफेरल पार्ट्स में ठीक है तो पेरिफेरल पार्ट्स में आपके पास आ जाते हैं नर्व्स आपकी सेल्स या आपका नेजल म्यूकोसा ठीक है एक्चुअली क्या है बेटा इसकी टू फॉर्म्स हैं इसकी टू फॉर्म्स में आपके पास सबसे पहले है WHO इसे क्लासिफाई करती है पैसिव बेसिलरी और मल्टीबिसिलरी में पैसिबिसिलरी में आपके पास आ जाती है ट्यूबरक्लोइड लेप्रसी वेयर एज इन द मल्टीबिसिलरी जिसमें आप मल्टीबिसिलरी का मतलब ये है कि मल्टीपल ऑर्गेनिजम्स द नंबर ऑफ एसिड पास बेसिलाई आर मोर तो मल्टीबिसिलरी में आपके पास आती है लेप्रोमेटस लेप्रसी तो टू टाइप्स हैं क्या है ट्यूबरक्लोइड लेप्रसी दूसरी टाइप क्या है लेप्रोमेटस लेप्रसी ठीक है तो ट्यूबरक्लोइड लेप्रसी है बेटा वो है माइल्डर फॉर्म ऑफ डिजीज माइल्ड फॉर्म है लेप्रसी ठीक है लेप्रोमेटस लेप्रसी में क्या है इट इज अ सेवेयर फॉर्म नंबर टू सेल मीडिएटेड रिस्पॉन्स इज इंटैक्ट इन ट्यूबरक्लोइड लेप्रसी वेयर एज इट इज डिप्रेस्ड इन लेप्रोमेटस लेप्रसी जब सेल मीडिएटेड रिस्पॉन्स इंटैक्ट होगा तो क्या होगा लीएंस भी कम होंगी जो कि ट्यूबरक्लोइड लेप्रसी में कम होती हैं सेल मीडिएटेड रिस्पॉन्स जो है वो डिप्रेस हो जाता है लेप्रोमेटस लेप्रसी में तो लीएंस जो है वो दे आर एक्सटेंसिव ठीक है लीएंस क्या है बेटा ट्यूबरक्लोइड लेप्रसी में आपको सिर्फ हाइपरपिगमेंटेड लीएंस मिलती हैं और नर्व डैमेज है ठीक है पार्शियल जो है वो
एनेस्थीसिया है, ठीक है, नर्व डैमेज है उसमें, आपको सेंसेशन फील नहीं होती और हाइपरपिगमेंटेड स्किन लीन्स हैं, वेयर एज इन लेप्रोमेटस लेप्रसी देयर इज एक्सटेंसिव लीन्स, देयर इट सिर्फ हाइपरपिगमेंटेड लीन्स नहीं है वो बेटा, नोड्यूल्स बन जाते हैं पूरी आपकी स्किन पे, दे आर एक्सटेंसिव, स्किन थिकनिंग है बहुत ज्यादा और नर्व डैमेज बहुत ज्यादा है, इतना ज्यादा है कि बेटा नेजल कार्टिलेज भी एट टाइम्स रिमूव हो जाती है, जब नर्व डैमेज होगा तो बेटा मसल लॉस भी होता है, ठीक है, तो उसके बाद बेटा क्या है कि एंड देयर इज म्यूटिलेशन ऑफ लिम्स, मैंने आपको पिक्चर्स में भी बताया कि ट्यूबरकुलर लेप्रेसी इज उसमें अगर आपने देखा है तो वहां पे सिर्फ आपको फ्यू हाइपरपिगमेंटेड स्किन लीन्स मिल रही है, वेयर एज इन ट्यूबरकुलर लेप्रोमेटस लेप्रेसी देयर आर एक्सटेंसिव नोड्यूलर स्किन लीन्स, ठीक है। दूसरी बात क्या है कि बेटा द मोस्ट इंपॉर्टेंट इज लेप्रोमन स्किन टेस्ट, जो कि हम इसकी डायग्नोसिस के लिए करते हैं, वो आपको इंटेक्ट लेप्रोमन स्किन टेस्ट इज पॉजिटिव इन ट्यूबरकुलर लेप्रसी वेयर एज इन इट इज नेगेटिव इन लेप्रोमेटस लेप्रसी। द लास्ट थिंग इज कि बेटा मैंने आपको बताया कि जब लेप्रोमेटस लेप्रसी में ट्रीटमेंट हम स्टार्ट कराते हैं तो रिवर्स होना शुरू हो जाता है, ठीक है, सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी रिस्टोर होना शुरू हो जाती है, जब सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी रिस्टोर होना शुरू हो जाती है तो बेटा आपको मिलते हैं पेनफुल नोड्यूल्स ऑन द एक्सटेंसिव सर्फेसिस ऑफ द नर्व्स, मोस्ट कॉमनली टिबिया एंड फिबुला, ठीक है, और इट कैन बी अल्ना, तो बेटा वहां पे जब पेनफुल नोड्यूल्स मिलते हैं ना हमें, तो हम कहते हैं कि जब पेनफुल नोड्यूल्स बन रहे हैं तो सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी रिस्टोर हो रही है, ठीक है, देन देयर इज यूवेटिस एंड न्यूराइटिस, और ये सब कुछ होता है, एरिथीमा नोड्यूजम लेप्रोसम इज प्रेजेंट इन लेप्रोमेटस लेप्रसी, जब हम ट्रीटमेंट देते हैं तो सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी वापस आती है, जब वापस आती है तो ये सारी अपेयरेंस होती है, ठीक है, वेयर एज erythema nodosum leprosum erythema nodosum leprosum is absent in tubercular leprosy. Acha beta, now we will move towards the lab diagnosis. The specimens are scrappings from the lesions and nasal mucosa. Jahan jahan lesions hain wahan se hum skin scrappings lete hain, theek hai, aur beta uski hum staining karte hain, staining hum as you know ki hum acid fast bacilli ke liye zn staining karte hain, zn staining is Zeil-Nielsen staining, इसका इंशाल्लाह ताला जब आप लोग वापस आओगे तो हम Zn staining करेंगे, हम प्रैक्टिकल करेंगे, जस्ट परफॉर्म करेंगे हम, ठीक है, तो इसके लिए आपने ग्राम स्टेनिंग नहीं करनी, कभी भी एसिड फास्ट बैसिलाई के लिए ग्राम स्टेनिंग नहीं करते, एसिड फास्ट बैसिलाई के लिए Zn staining करते हैं, व्हिच इज Zeil-Nielsen staining, ठीक है। एसिड फास्ट बैसिलाई आर सीन विद इन द अनडिफरेंशिएटेड मैक्रोफेजेस। एक्चुअली क्या है बेटा, माइकोबैक्टीरियम लेप्री है ना, इट इज इंट्रासेलुलर ऑर्गेनिज्म, इसी तरह बेटा माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस भी इट इज इंट्रासेलुलर ऑर्गेनिज्म। तो बेटा क्या है कि जब आप Zn staining करते हैं तो आपको एसिड फास्ट बैसिलाई नजर आते हैं विद इन द मैक्रोफेजेस, ठीक है, और एसिड फास्ट बैसिलाई की अपेयरेंस कैसी होती है बेटा, दे आर एक्चुअली द पिंकिश रॉड्स विद और बैकग्राउंड जो होता है वो सारा ब्लू होता है और उसके अंदर आपको पिंकिश रॉड्स मिलते हैं, ठीक है, This, आप उन्हें कहते हैं दे आर एसिड फास्ट बैसिलाई, ठीक है, एसिड फास्ट मैंने आपको बताया कि हम उन्हें एसिड फास्ट इसलिए कहते हैं बेटा बिकॉज दे रेजिस्ट एक्चुअली द डिस्कलरेशन बाय द एसिड्स। तो सबसे पहले हम क्या, या सबसे पहले वो प्राइमरी डाई और एसिड फास्ट बैसिलाई की बेटा सेल वॉल में क्या होता है, माइकोलिक एसिड होता है, तो सेल वॉल में जब माइकोलिक एसिड होता है तो बेटा जो स्टेन प्राइमरी स्टेन आप डालते हो ना वो पुअरली एब्जॉर्ब होता है, उसे एब्जॉर्ब होने में भी टाइम लगता है और वो डिस्कलर भी नहीं होता बाय द एसिड। जैसे आपको पता है ग्राम स्टेनिंग करते हैं ना तो हम जब डीकलराइजर डालते हैं या जब हम अल्कोहल डालते हैं तो बेटा क्या होता है कि वो डिकलराइज हो जाता है, ठीक है, लेकिन एसिड फास्ट बैसिलाई दे कांट बी डिकलराइज बाय द एसिड्स और दे कांट बी डिकलराइज बाय द अल्कोहल, तो हम इसीलिए इसे कहते हैं कि दिस दे आर एसिड फास्ट बैसिलाई, ठीक है, तो प्राइमरी स्टेन को एब्जॉर्ब होने में भी टाइम लगता है जिसके लिए हम उसको हीट भी करते हैं, और पहले तो हम जैसे ग्राम स्टेनिंग में करते थे कि क्रिस्टल वॉयलेट डालते थे, हीटिंग नहीं हम करते, ठीक है, सिर्फ उसे मॉडरेंट डालते हैं आप जो कि आयोडीन डालते हैं, लेकिन इसमें जब हम प्राइमरी स्टेन डालते हैं तो आप उसको हीट करते हो, ठीक है, हीट करते हो कि वो एब्जॉर्ब हो जाए माइकोलिक एसिड
सेल वॉल में, ठीक है, जब वो एब्जॉर्ब हो जाता है ना बेटा, तो वो डीकलराइज नहीं होता बाय द एसिड्स, इसीलिए हम इन्हें कहते हैं एसिड फास्ट वेसल है, वो रिटेन करता है प्राइमरी डाई के कलर को, ठीक है, वो निकलता ही नहीं है वहां उसकी सेल वॉल से, माइकोलिक एसिड सेल वॉल में जब वो जाके एब्जॉर्ब हो जाता है ना, तो एसिड उसको डीकलराइज नहीं कर सकते, उसको रिमूव नहीं होता वो एसिड, उसे प्राइमरी डाई को बाहर नहीं रिमूव कर सकता, दे कांट बी डीकलराइज बाय द एसिड, दैट्स व्हाई दे आर कॉल्ड एसिड फास्ट वेसल। आपसे बहुत कॉमनली क्वेश्चन होगा, एसिड फास्ट बैसिलाई आर सीन विद इन द अनडिफरेंशिएटेड मैक्रोफेजेस। देन यू कैन टेक द स्किन एंड नर्व बायोप्सी। सबसे पहले बेटा आप स्किन स्क्रैपिंग्स लेते हो, ठीक है, आप फिर ले सकते हो स्किन की बायोप्सी भी ले सकते हो, अगर आपको स्क्रैपिंग्स में ऑर्गेनिजम्स नहीं मिल रहे, देन यू कैन टेक द बायोप्सी ऑफ द स्किन और इवन द नर्व्स, एंड देन एंड यू कैन ऑल्सो टेक द स्क्रैपिंग्स फ्रॉम द ईयर लोब्यूल्स, उसे हम कहते हैं स्लिट स्किन स्मेयर। हम क्या करते हैं, ईयर लोब्यूल से थोड़ी सी स्किन जो है वो रिमूव करते हैं और आप उसका स्मेयर बनाते हो, जब आप उसका स्मेयर बनाते हो उसमें जेटिन स्टेनिंग करते हो, तो आपको एसिड फास्ट बैसिलाई मिलते हैं विद इन द मैक्रोफेजेस। एंड देन द लेप्रोमिन स्किन टेस्ट, जो कि हम बार बार पढ़ रहे हैं, लेप्रोमिन स्किन टेस्ट बिल्कुल उसी तरह ही है बेटा जिस तरह आपने ट्यूबरकुलिन स्किन टेस्ट पढ़ा, ठीक है, द लेप्रोमिन स्किन टेस्ट for the delayed hypersensitivity to lepra bacilli can be seen and the cultures are negative because the organism doesn't grow on the artificial media, ठीक है, leprosomin skin test किसमें positive होता है, tuberculosis leprosy में, lepromatous leprosy में it is negative and they can't be cultured in the normal artificial culture media. Now the serological test, they are not helpful, false positive results in the non-specific serological test for syphilis, बेटा सीरोलॉजिकल टेस्ट हम एक्चुअली नहीं करते, ठीक है, लेप्रसी के लिए, क्योंकि फॉल्स पॉजिटिव रिजल्ट्स आते हैं। अब मैं लेप्रोमिन स्किन टेस्ट को डिटेल में आपको बताने से पहले हम रिवाइज कर लेते हैं इसके लैब डायग्नोसिस। सबसे पहले क्या है बेटा, आप कैसे इसको डायग्नोज करते हो क्लिनिकली, क्लिनिकली सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि बेटा आप लेप्रसी को डायग्नोज करते हैं फिजिशियंस क्लिनिकली, क्लिनिकल फाइंडिंग्स की बेसिस पे, ठीक है, फर्स्ट ऑफ ऑल वी कैन टेक द स्किन स्क्रैपिंग्स, आप स्किन स्क्रैपिंग्स लेते हो या आप स्किन और नर्व बायोप्सी ले सकते हो या आप ईयर लोब्यूल से स्लिट स्किन स्मेयर बना सकते हो, थोड़ी सी स्किन ली और आपने उसे उसका स्मेयर बनाया, ठीक है, तो जब आप बेटा स्क्रैपिंग्स लोगे या बायोप्सी करोगे देन यू विल डू द जेडन स्टेनिंग। सबसे पहले क्या है कि आपको पता है कि कोई भी चीज, कोई भी लैब डायग्नोसिस करने के लिए सबसे पहले आपके पास स्पेसिमन होना चाहिए, तो स्पेसिमन आपके पास क्या आया, स्किन स्क्रैपिंग्स हो सकती है, ठीक है, या स्किन या नर्व बायोप्सी हो सकती है, तो जब बेटा आपके पास स्पेसिमन आ गया आपने फिर आगे मूव फॉरवर्ड कैसे करते हैं, आपको पता है सब बच्चों को, हम उसको सबसे पहले करते हैं कल्चर, तो इसको बेटा कल्चर आप नहीं करते, ठीक है, लैब में आप इसको कल्चर नहीं कर सकते, माइकोबैक्टीरियम लेप्री कांट बी कल्चर इन द लैब, ये बात आपने लिखनी है। नंबर वन इज स्पेसिमन, स्पेसिमन में क्या है, आपने स्किन स्क्रैपिंग्स ली, इधर स्किन बायोप्सी और नर्व बायोप्सी, और उसके बाद बेटा क्या है कि इट जब कल्चर की आपके पास हेडिंग आती है, मैंने आपको बताया हुआ है कि आप लोगों ने किस तरह लैब डायग्नोसिस लिखनी है, सबसे पहले स्पेसिमन कलेक्शन, नंबर टू आप उसे कल्चर कैसे करते हो, नंबर थ्री द स्टेनिंग। तो बेटा क्या है कि स्पेसिमन आपने ले लिया, इसमें स्किन स्क्रैपिंग्स या स्किन बायोप्सी और नर्व बायोप्सी, नंबर टू इज यू कांट कल्चर इट ऑन द नॉर्मल लेबोरेटरी मीडिया, एंड नंबर थ्री इज जेडन स्टेनिंग, जेन नेल्सन स्टेनिंग विच इज यूज टू फॉर द आइडेंटिफिकेशन ऑफ द एसिड फास्ट बैसिलाई। तो बेटा आप जब जेन नेल्सन स्टेनिंग करोगे तो आपको एसिड फास्ट बैसिलाई नजर आएंगे विद इन द मैक्रोफेजेस, ठीक है। नंबर फोर इज लेप्रोमिन स्किन टेस्ट, ठीक है, लेप्रोमिन स्किन टेस्ट पॉजिटिव है ट्यूबरक्लोर लेप्रेसी में, मैं बार बार रिपीट कर रही हूँ बेटा, आप लोग बहुत दफा भी रिपीट करती हूँ ना, आप लोग ये मिस्टेक्स करते हैं अपने पेपर में, वेयर एज लेप्रोमिन स्किन टेस्ट इज नेगेटिव इन लेप्रोमेटस लेप्रेसी, ट्यूबरक्लोर लेप्रेसी में पॉजिटिव है, लेप्रोमेटस लेप्रेसी में नेगेटिव है, ठीक है। Now comes to the लेप्रोमिन स्किन टेस्ट, बिल्कुल उसी तरह बेटा जिस तरह आप ट्यूबरक्लोर स्किन टेस्ट करते हैं, ठीक है।
First of all, there are two types of reactions. सबसे पहले आपने क्या किया कि आपने माइकोबैक्टीरियम लेप्री का पार्ट जो है, आप इधर उसकी प्योरिफाइड प्रोटीन डेरिवेटिव हो सकता है, आप उसको जो है वो इंजेक्ट करते हैं इंट्राडर्मली. जब आप इंट्राडर्मली इंजेक्ट करेंगे देन यू विल सी द रिएक्शंस. ठीक है, इंड्यूरेशन देखनी है ना हमने, तो बेहतर देयर आर टू टाइप्स ऑफ रिएक्शंस. द अर्ली रिएक्शन ऑफ फर्नांडिस, ये आपके बुक में नहीं लिखा, मैं आपको बता रही हूँ. अर्ली रिएक्शन ऑफ फर्नांडिस, इन अर्ली रिएक्शन ऑफ फर्नांडिस यू विल सी एरिथीमा एंड इंड्यूरेशन विद इन 1 to 2 days. इंड्यूरेशन आपको नजर आना शुरू होती है within 1 to 2 days and it will remain for 3 to 5 days. This is early reaction. Then comes the late reaction of Miss Tudor. Actually they are Miss Tudor is the scientist. ठीक है, तो बेटा late reaction में क्या है, सबसे पहले early reaction में आपने क्या देखा, आपको induration मिली within 1 to 2 days और within after 48 hours जैसे कि हमने पहले पढ़ा है. ठीक है, उसमें आपको induration मिली. This is early reaction. तो बेटा ये है early reaction. इसके बाद आता है late reaction. Late reaction में बेटा क्या होता है, erythematous, indurated, granulomatous, nodular skin lesions can be seen. ठीक है, तो early reaction में सिर्फ आपको indurated skin मिली जो कि 3 to 4 days रहती है. उसके बाद late reaction आता है. Late reaction में क्या है, erythematous, indurated, granulomatous, nodular skin lesions आपको वहां पे नजर आना शुरू होती है. पहले क्या है, indurated skin, और late reaction में क्या मिलेगा आपको, nodular skin lesions, and they can be seen in 1 to 2 weeks and they reaches to the peak in 4 weeks. Now we will talk about the treatment. Until 1982 the Dapsone is the only treatment. ठीक है, 1982 तक सिर्फ हम Dapsone देते थे. ठीक है, but now WHO recommended multi-drug therapy which is being given because of the resistant strains of the mycobacterium leprae. WHO recommended multi-drug therapy. Multi-drug therapy में बेटा almost वही drugs आ जाती हैं जो आपने TB में पढ़ी हैं. खैर उस वो तो नहीं आती हैं, उससे थोड़ा बहुत different, लेकिन आप rifampicin पे बहुत बहुत ज़्यादा focus है इसमें. ठीक है, Dapsone, rifampicin, rifampin and clofazimine for the leprometous leprosy and Dapsone and rifampin for the tuberculoid form. तो बेटा आप 3 drugs दे रहे हो leprometous leprosy में, Dapsone, rifampin, clofazimine. ठीक है, Dapsone, rifampicin, clofazimine for the leprometous leprosy or the severe form and only two drugs for the tuberculoid form which is Dapsone and rifampin. So for the tuberculoid leprosy, for the milder form you will give Dapsone and rifampin, whereas for the severe form you will give Dapsone, rifampin and clofazimine, and the treatment is given for at least 2 years or until the lesions are free of organisms. Treatment hum kitni der dete hain, 2 years. Tuberculoid leprosy mein 2 drugs aapne deni hai which are Dapsone and rifampin, whereas in the severe form you will give the 3 drugs, Dapsone, rifampin and clofazimine. Theek hai, and treatment is given for at least 2 years or until the lesions are free of the organisms. Then comes the thalidomide which is used for the treatment of, which is the treatment of choice for severe erythema nodulosum leprosum reactions. Erythema nodulosum leprosum reactions kab hote hain beta, jab aap ye maine jo aapko treatment batayi hai ye aap dena shuru karte ho, jab leprometous leprosy ke patient ko aap Dapsone, rifampin aur clofazimine dena shuru karoge, cell mediated immunity wapas aana shuru hoti hai. जब सेल मेडिएटेड इम्यूनिटी वापस आएगी, नोड्यूलर लियंस बनेंगी, न्यूराइटिस होगा, यूवियाइटिस होगा, पेनफुल नोड्यूल्स बनेंगे. नोड्यूलर लियंस तो पहले भी है ना उसमें, लेकिन पेनफुल नोड्यूल्स बन जाते हैं एक्सटेंसिव सर्फेसिस ऑफ टिबिया और अल्ना पे. ठीक है, और यूवियाइटिस होगा, न्यूराइटिस होगा. तो बेटा जब नोड्यूलर लियंस बनते हैं ना, एरिथीमा नोड्यूसम नेप्रोसम हम उसे कहते हैं, पेनफुल नोड्यूलर लियंस बनते हैं. ठीक है, तो हम उस, और ये बनते क्यों है, क्योंकि आपने जो थेरेपी दी है Dapsone, rifampin एंड clofazimine leprometous leprosy के पेशेंट को, उसकी वजह से सेल मेडिएटेड इम्यूनिटी वापस आ रही है. तो जब एरिथीमा नोड्यूसम लेप्रोसम रिएक्शंस आपको मिलते हैं बेटा, तो उसकी ट्रीटमेंट के लिए आप थैलिडोमाइड देते हैं. ठीक है, थैलिडोमाइड इज नॉट द एक्चुअल ट्रीटमेंट. एक्चुअल ट्रीटमेंट फॉर द leprometous leprosy इज Dapsone, rifampin, clofazimine. But as for the tuberculoid leprosy, it is Dapsone and rifampin. ठीक है,
बेटा आपको मैंने बताया लेप्रोमेटस लेप्रेसी के पेशेंट को जब आप ये ट्रीटमेंट देना शुरू करोगे उसमें सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी वापस आएगी और जब वो वापस आती है तो उसका साइन होता है एरिथीमा नोड्यूसम लेप्रोसम लियंस एरिथीमा नोड्यूसम लेप्रोसम, जिसमें क्या बनते हैं बेटा पेनफुल नोड्यूल्स बनते हैं एक्सटेंसिव सर्फेसिस ऑफ द टिबिया एंड अल्ना पे, यूवियाइटिस होता है, न्यूराइटिस होता है। आप उसको ट्रीट करने के लिए फिर क्या देते हैं थैलिडोमिड, ठीक है। दिस इज द ट्रीटमेंट फॉर चॉइस ऑफ सिवियर ईएनएल रिएक्शंस, ठीक है बेटा। यहाँ पे खत्म होगी आपकी माइकोबैक्टीरियम लेप्री। आई होप मैंने आपको आपको समझ आ गई हो, मैंने बहुत बार बार रिवाइज किया है कि आप लोगों को समझ आए बात की। तीन चार चीजें आप लोगों ने जहन में रखनी है, इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज, इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज में एसिड फास्ट बैसिल है, लेप्रेसी इज क्रॉनिक ग्रैनुलोमेटस प्रोग्रेसिव डिजीज, it can't, mycobacterium leprae can't be cultured in the normal culture medias, it is the optimal growth temperature is 30 degrees celsius because and due to this it preferably grows in the peripheral nerve skin and the nasal mucosa। ट्रांसमिशन की जब आप बात करेंगे तो ट्रांसमिशन इज बाय द रेस्पिरेटरी नेजल सेक्रीशंस, बाय द स्किन सेक्रीशंस एंड बाय द रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट्स, ठीक है। ह्यूमन टू ह्यूमन ट्रांसमिशन है, स्किन लियन से भी ट्रांसमिट होता है, नेजल सेक्रीशन से भी ट्रांसमिट होता है, रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट से भी ट्रांसमिट होता है। और बेटा क्लिनिकल पैथोजेनेसिस में, हाँ पैथोजेनेसिस में क्या था बेटा, पैथोजेनेसिस में याद रखना कि ट्यूबरक्लॉइड लेप्रेसी में सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी इंटैक्ट है, सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी इंटैक्ट है जिसकी वजह और हेल्पर टी सेल्स टाइप 1 आर एक्टिवेटेड, साइटोकाइंस आर रिलीज्ड, इंटरफेरॉन गामा, इंटरल्यूकिन 2, इंटरल्यूकिन 12, whereas in lepromatous leprosy cell mediated immunity is depressed, helper T cells type 2 are activated and humoral immunity is activated, in this cell mediated immunity nahi hai, lepromatous leprosy mein humoral immunity hoti hai, theek hai, cell mediated immunity depressed hoti hai। Aur jo beta tuberculoid leprosy it is a milder form, lepromatous leprosy is a severe form, tuberculoid leprosy mein few lesions hain, lepromatous leprosy mein there are many extensive papules on nodules, theek hai, cell mediated immunity is intact in tuberculoid leprosy whereas it is depressed in lepromatous leprosy or in the severe form cell mediated immunity is depressed, lepromatous skin test is positive in tuberculoid leprosy whereas it is negative in lepromatous leprosy, there are few acid fast bacilli in tuberculoid leprosy whereas the acid fast bacilli in large number in lepromatous leprosy, theek hai। और उसके बाद बेटा मैंने आपको बताया था कि लैब डायग्नोसिस में क्या करते हैं, सबसे पहले स्पेसिमन लेना, स्पेसिमन में स्किन स्क्रैपिंग्स हो सकती हैं, स्किन बायोप्सी ले सकते हैं आप, नर्व बायोप्सी ले सकते हैं, और आपको पता है कि जो हम सबसे उसके बाद क्या करते हैं स्पेसिमन के बाद कल्चर करते हैं, तो कल्चर आप इसे नहीं कर सकते नॉर्मल लेबोरेटरी कल्चर मीडिया पे। फिर आपको पता है कि कल्चर के बाद आप क्या करते हैं स्टेनिंग करते हैं, स्मेयर बनाते हैं, स्टेनिंग करते हैं, स्टेनिंग के लिए आप क्या करेंगे एसिड फास्ट बैसिलस की जेड एन स्टेनिंग करेंगे, ठीक है। जेड एन स्टेनिंग में आपको ये नजर आएंगे पिंकिश रॉड्स, ठीक है। उसके बाद बैसिलस कह रहे हैं ना हम, बैसिलस क्या होते हैं मैंने आपको बताया हुआ है, बैसिलाई आर एक्चुअली रॉड्स, ठीक है। उसके बाद बेटा द फोर्थ वन इज लेप्रोमन स्किन टेस्ट व्हिच इज पॉजिटिव इन ट्यूबरक्लॉइड लेप्रसी, नेगेटिव इन लेप्रोमेटस लेप्रसी, देन कम्स द ट्रीटमेंट। लास्टली ट्रीटमेंट में आपने बेटा ट्यूबरक्लॉइड लेप्रसी में दो ड्रग्स देनी है जो कि इसकी माइल्ड फॉर्म है, डेप्सॉन एंड रिफेम्पिन, वेयर एज यू विल गिव थ्री ड्रग्स डेप्सॉन रिफेम्पिन एंड क्लोफेजिमाइन इन लेप्रोमेटस लेप्रसी, ठीक है। यहाँ तक बात बेटा, टुडे वी डिस्कस्ड माइकोबैक्टीरियम लेप्री व्हिच इज रिस्पॉन्सिबल फॉर कॉजिंग लेप्रसी एंड लेप्रसी इज आल्सो कॉल्ड हैंसन्स डिजीज, ठीक है। बच्चो स्टूडेंट कैन यू हियर मी, डिजाइनर्स कैन सिंपली मेक अप बिल्डिंग्स, एनी क्वेश्चंस बेटा, कुछ पूछना है आपने मैम, एसिड फास्ट बैसिलस का बता दें दोबारा,
बेटा एसिड फास्ट बैसिला मैंने आपको दो तीन दफा बताया है इसी लेक्चर में कि एसिड फास्ट बैसिला एक्चुअली क्या होते हैं. एसिड फास्ट बैसिलाए आर द बैसिलाए आर द बैक्टीरिया दैट रेजिस्ट द डीकलराइजेशन बाय द अल्कोहल. आपको पता है कि बैक्टीरिया को जब हम स्टेनिंग करते हैं, स्टेनिंग पड़ी है की है ना आपने ग्राम स्टेनिंग, तो उसमें जो जब आप डीकलराइजर डालते हो विच इज अल्कोहल और एसिड, सल्फ्यूरिक एसिड डाल सकते हैं, अल्कोहल डालते हैं ना आप डीकलराइजेशन के लिए. तो बेटा जब आप डीकलराइज करते हो तो डीकलराइज हो जाते हैं, ठीक है, होते हैं ना बैक्टीरियाज, वेयर एज एसिड फास्ट बैसिलाई कांट बी डीकलराइज बाय द एसिड्स और अल्कोहल, इसीलिए हम इसे कहते हैं दे आर एसिड फास्ट बिकॉज दे आर नॉट दे कांट बी डीकलराइज बाय द एसिड्स. ठीक है, बात समझ लगी? बेटा अब आपको समझ लगा बेटा क्या होता है एसिड फास्ट बैसिलाई? एक्सक्यूज मी, कैन यू हेयर मी? समझ आई नहीं आई? मैं दोबारा बताती हूँ. एसिड फास्ट बैसिलाई बेटा होते क्या है? एसिड फास्ट मतलब के दे resist the alcohol, they can't be decolorized by the alcohol. वो primary stain को retain करते हैं. जब हम primary stain डालते हैं ना बेटा पहले acid डालने से ही पहले या decolorizer डालने से पहले, जैसे आप लोगों ने staining किया gram staining तो आपने देखा है कि आपने सबसे पहले primary dye डाला है, उसके बाद modern डालते हैं, फिर decolorizer डालते हैं और फिर उसके बाद secondary dye डालते हैं, ऐसा ही है ना. तो बेटा हम इसके लिए एसिड फास्ट बैसिलाई के लिए करते हैं हम ज़ेडन स्टेनिंग करते हैं. ज़ेडन स्टेनिंग में जब आप इसमें प्राइमरी डाई डालते हैं ना, एक तो माइकोलिक एसिड सेल वॉल होती है ना एसिड फास्ट बैसिलाई की, माइकोलिक एसिड सेल वॉल की वजह से सबसे पहले तो वो प्राइमरी स्टेन को ही रिटेन करने में टाइम लगता है. इसके लिए आप उसको बॉयल भी करते हैं, प्राइमरी स्टेन डालते हैं उसके बाद बॉयल करते हैं ताकि अच्छे से माइकोलिक एसिड सेल वॉल में प्राइमरी स्टेन एब्जॉर्ब हो जाए. जब वो बेटा अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाता है तो फिर आप उसके बाद जो सेकंड स्टेप आपको पता है द मोस्ट इंपॉर्टेंट इज, जो भी आप स्टेनिंग करते हैं उसमें द मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेप इज डीकलराइजेशन. तो आप डीकलराइजर जब डालते हो ना बेटा विच कैन बी अल्कोहल एंड कैन इट कैन बी एसिड, जब आप डीकलराइजर डालते हो तो अमूमन क्या होता है कि प्राइमरी स्टेन जो है वो बाहर आ जाता है, निकल आता है ना, डीकलराइज हो जाता है वो सेल वॉल से. लेकिन एसिड पास बैसिल है क्या है बेटा, क्योंकि माइकोलिक एसिड सेल वॉल इतनी थिक है कि वो रिटेन करते हैं कलर प्राइमरी स्टेन को और वो डीकलराइज नहीं होते बाय द एसिड्स. जब डीकलराइज नहीं होते एसिड्स को, वो रिजिस्ट करते हैं एसिड्स को, डीकलराइज नहीं होते, इस वजह से हम उसे उन्हें कहते हैं एसिड फास्ट. ठीक है, yes, एसिड फास्ट. आप इसका मीनिंग अगर देखो ना तो एसिड फास्ट मतलब कि वो रेजिस्ट करते हैं एसिड को, वो डीकलराइज नहीं होते एसिड से, वो प्राइमरी स्टेन को रिटेन करते हैं, दे कांट बी डीकलराइज्ड बाय द एसिड्स और अल्कोहल. ठीक है, दे रिटेन द प्राइमरी डाई बिकॉज ऑफ द थिक माइकोलिक एसिड सेल वॉल, दे कांट बी डीकलराइज्ड बाय द एसिड्स. That's why they are called acid fast. ठीक है बेटा, ठीक है बच्चों? Yes ma'am. Anusha, you have a question? जी ma'am. जी बोलो बेटा. Yes ma'am. Ma'am, ये endemic होती है और अगर ये endemic होती है तो कौन सी वाली state endemic होती है? Tuberculoid leprosy endemic होती है या leptomyces leprosy endemic? बेटा अब तो अल्हम्दुलिल्लाह it is not endemic. ठीक है, it is common in the African countries, not in African countries. अभी भी इतनी common अब नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह. ये actually it mostly it is found in the tropical areas. ठीक है, अब ये एंडेमिक नहीं है और अगर होता भी है ना बेटा तो ये प्रोग्रेसिव डिजीज है. सबसे पहले क्या आएगा, प्रोग्रेसिव डिजीज है ना तो सबसे पहले माइल्ड फॉर्म आती है विच इज ट्यूबरक्लोइड लेप्रोसी. जब माइल्ड फॉर्म आती है वो फिर आगे प्रोग्रेस करती है, जब आप ट्रीटमेंट नहीं लेते पेशेंट तो वो आगे प्रोग्रेस करती है लेप्रोमेटस लेप्रोसी का. ठीक है, लेकिन सबसे पहले एज आई टोल्ड यू कि द फर्स्ट साइन इज द हाइपोपिगमेंटेड स्किन लेयर.
तो सबसे पहले माइल्ड फॉर्म होती है, वो फिर आगे बेटा प्रोग्रेस करती जाती है. ठीक है, थैंक यू मैम. अनुषा अगर नहीं समझ आई, मैं आई कैन टोल्ड आई कैन टेल यू अगेन. शुड आई? नहीं मैम, मुझे समझ आ गई है, थैंक यू. हाँ बेटा, जब भी कोई डिजीज आती है तो सबसे पहले मैंने आपको बताया कि जो क्रॉनिक डिजीजेस है ना, तो इसमें माइल्ड फॉर्म आएगी. ठीक है, देन इट विल प्रोग्रेस टू द सिवियर फॉर्म. So the firstly it will present as tuberculoid leprosy, the diffuse hyperpigmented skin layer, or it can only be one hyperpigmented skin layer. और उसमें बेटा क्या होता है, anesthesia होता है, nerve damage होता है थोड़ा बहुत, उस area में hair loss होता है. और इसको actually आप लोगों ने बेटा पढ़ा था ना tinea versicolor, माइकोलॉजी पढ़ी है जब आप लोगों ने टीनिया वर्सिकुलर पढ़ा है ना, उसमें हाइपरपिगमेंटेड स्किन लेयर्स देखी थी ना, बिल्कुल उसी तरह की स्किन लेयर्स इसमें सबसे पहले आती हैं. और ये मिस इंटरप्रेट करते हैं और इनको मिस इंटरप्रेट किया जा सकता है टीनिया वर्सिकुलर से, क्योंकि हाइपरपिगमेंटेड स्किन लेयर्स है ना, सबसे पहले हाइपरपिगमेंटेड स्किन लेयर्स आएंगी, फिर नर्व डैमेज होगा, फिर इट विल प्रोग्रेस टू द सिवियर फॉर्म और लेप्रोमेटस लेप्रोसी. Anyone else? No, ma'am. Okay. Thank you, beta. Allah Hafiz. Allah Hafiz. Allah Hafiz, ma'am. ये बच्चे Thank you.